हेलो एवरीवन, न्यू टेस्ट ऑफ इंडियन करी में आपका स्वागत है और मैं साहिबा खान। और आज किस किचन में मैं बनाने जा रही हूँ कुछ मीठा। पसंद आई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और अपडेट की जानकारी के लिए बेल आइकॉन दबाइए। और जानकारी के लिए फेसबुक, ट्विटर एंड इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अब मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड लक।